अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हायर का फ्रिज है और इसकी साइज़ जो है 1.5 की साइज़ है। इसकी कंप्रेसर में इशू आ रहा था, इसकी कंप्रेसर में चक लगा हुआ था। तो 3 से 4 टेक्नीशियन आए थे, उन्होंने इनको यही गाइड किया कस्टमर को घर पे आके कि इसका कंप्रेसर चेंज होगा। तो उसके बाद ये हमारे पास आए माशाल्लाह रेफ्रिजरेटर के पास अलमदार चौक पे। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस पर डिवाइस लगा के इसको कंप्रेसर को स्टार्ट किया। उसके बाद इसमें न्यू रिले लगाई, फैक्टर लगाया, वोल्ट प्रोटेक्टर लगा के कस्टमर के हैंड ओवर किए और कस्टमर माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे सेटिस्फाई हो गए। उसके बाद उन्होंने अप्रिशिएट भी किया और अल्हम्दुलिल्लाह ये रनिंग कंडीशन में इसके जो एम्पेयर अभी आ रहे हैं 1 एम्पेयर इसका आ रहा है फैक्टर के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह इसके कस्टमर के घर में बहुत ही ओके चल रही है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।